दोस्तों ये है Realme 12 Plus। अभी ये फोन लॉन्च होने वाले की सारी डिटेल्स मैं देता हूँ आपको। दिखने में फोन 12 Pro और Pro Plus की तरह ही लगता है, लेकिन भाई इंस्पायर लगता है एप्पल से। इस फोन का 50 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मस्त फोटो निकाल के देता है, और सेल्फी कैमरा की तो बात ही अलग है। Dimensity 7050 बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल के देता है। हमने गेमिंग करके देखी, 60 FPS पे मक्खन गेमिंग चलती है। फोन के अंदर 5000 mAh की बैटरी है और बॉक्स के अंदर 67 वॉट का फास्ट चार्जर। डिस्प्ले अब कर्व से फ्लैट हो गई, लेकिन ब्राइटनेस बढ़ा दिया, 2000 निट्स पीक ब्राइटनेस और 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट भी। फोन लाइट वेट तो काफी है, लेकिन उतना कंफर्टेबल नहीं जितना प्रो था या फिर प्रो प्लस था। एंड गाइस, इसकी हमने फुल डिटेल वीडियो भी कर रखी है, तो वो भी देख सकते हो आप यहाँ पर जाके। बाकी इस तरह की वीडियोस और चाहिए तो सब्सक्राइब कर लो, या फिर इंस्टाग्राम पे देख रहे हो तो फॉलो करते जाना।